तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देख लो, उसके बाद इस वीडियो का फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो। यार कोई कौवा नहीं बोलेगा ना? नहीं कौवा उड़ बोल दिया। कौवा उड़ नहीं होता, चिड़िया उड़। चिड़िया उड़ा नहीं, वो भी उड़ता है, लेके जाओ, उड़ जाओ साथ में। नेवला कौवा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये तो भयंकर पड़ी है। पापा की पड़ी आज साबित भी कर दिया। कौवा नहीं बोलेगा, इसको सब लोग चमगादड़ बोलेगा। पापा की पड़ी उड़ने जा रही है। मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, रोज रोस्ट करके जाती हूँ।